Hello and welcome. Today's topic is our neuron. These are specialized cells of our nervous system. The cells are very, very long in comparison to other normal body cells. The entire neuron is covered by cell membrane, of course, and it has two parts. One part is known as axon and another part is known as dendron. Now, as you can see the red colored marked area, the entire part is known as dendron. The dendron composed of cell body and dendrites. And the cell body is just like all other normal cells of our body. Neuron is actually the structural and functional unit of the entire nervous system. Now, the nervous system may be the central or peripheral. Dendrites are protoplasmic extension of nerve cell for propagation of electrical impulse. Now, this electrical impulse is also known as nerve signal or neuronal signal. So, these dendrites are short and flat. Each neuron has 40 to 3000 dendrites, which are loaded with large amounts of न्यूरोट्रांसमीटर रिसेप्टर्स। मेरे कहने का मतलब है कि आज का जो टॉपिक है, ये जो न्यूरॉन है, ये बहुत ही खास तरीके का कोशिका है जो हमारे स्नायु तंत्र मतलब नर्वस सिस्टम में रहते हैं। अब ये स्नायु तंत्र केंद्रीय या पारिपार्श्विक कुछ भी हो सकता है और ये बाकी कोशिकाओं की तुलना में बहुत ज्यादा लंबा होते हैं। जैसे कि आप फोटो में देख रहे हो कि ये जो लाल कलर का जो एरिया है, इसके अंदर में जो कोशिका का पार्ट है, अंश है, इसको हम कहते हैं डेंड्रॉन और बाकी हिस्से को हम कहते हैं एक्सॉन। अब ये सेल बॉडी बाकी कोशिकाओं के जैसा ही है, जैसे कि इसके अंदर आपको स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, राइबोसोम, गोल्गी अपैरेटस, माइटोकॉन्ड्रिया, वैक्यूल्स, साइटोस्केलेटन, बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा। फिर आपको एक्सॉन हिलॉक और बाकी हिस्सा एक्सॉन, अब कोशिका जिसका एक और नाम है प्रोटोप्लाज्म। तो कोशिका से जो अंश विस्तार हो रहा है, इसको हम कहते हैं प्रोटोप्लाज्मिक एक्सटेंशन। तो ये जो डेंड्राइट है, अलग अलग डेंड्राइट, इतने सारे जो डेंड्राइट आप देख रहे हो, वो सब कोशिकाओं का विस्तारित अंश है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल इंपल्स या फिर नर्व सिग्नल या फिर न्यूरॉन सिग्नल या फिर एक्शन पोटेंशियल, अलग अलग नाम है पर चीज एक ही है, इसको आने जाने में मदद करता है, ठीक है। अब ये एक्शन पोटेंशियल या फिर न्यूरॉनल सिग्नल, ये सब चीज क्या है, हम बाद में बात करेंगे फिजियोलॉजी में, इधर में नहीं। तो ये जो डेंड्राइट्स का जो संख्या है वो डिपेंड करता है, अलग अलग न्यूरॉन में अलग अलग होता है। तो इसका जो रेंज होता है वो 40 से लेके 3000 तक होता है। कुछ न्यूरॉन में 40 डेंड्रॉन होते हैं, कुछ कोशिकाओं में 3000 तक डेंड्रॉन होते हैं, ठीक है। ये जो डेंड्रॉन है, इसके अंदर भरा पड़ा है आपका न्यूरोट्रांसमीटर रिसेप्टर्स, ठीक है। नाउ एक्सॉन हिलॉक, इट्स अ पार्ट ऑफ द सेल बॉडी ऑफ न्यूरॉन व्हिच कनेक्ट्स द एक्सॉन। सेल मेम्ब्रेन कवरिंग दिस एरिया हैज हायर डेंसिटी ऑफ वोल्टेज गेटेड सोडियम चैनल्स, अराउंड 1000 टू 2000 चैनल्स पर स्क्वायर माइक्रोमीटर। एक्सॉन हिलॉक कंसिस्ट ऑफ निजल सब्सटेंस, व्हिच इज आल्सो नोन एज निजल ग्रैन्यूल्स, आल्सो नोन एज निजल बॉडी, आल्सो नोन एज tigroid body. Nasal bodies are discrete granular structures that consist rough endoplasmic reticulum and ribosomal RNA. Nasal substance also helps in protein synthesis. Now axon. It's a long thin projection of neuron after axon hillock. It carries the electrical signal, which is also known as action potential, from the cell body of neuron. According to Myelin Sheath, these axon are three types: type A, type B, type C. Type A and type B are actually myelinated. Type C is non-myelinated, okay? All types are applied into both motor and sensory neurons, okay? As you know, the entire neuron is covered by cell membrane. But the cell membrane of this entire axon is known as axolemma. And the cytoplasm inside this axon is known as exoplasm. Terminal part of the axon is known as telodendron, which connects the another synaptic part of the dendron of another neuron. Each telodendron consists of various types of neurotransmitters. Entire length of the axon is covered by myelin sheath, and each gap of this myelin sheath we can find nodes of Ranvier. कहने का मतलब है कि यह जो axon है, क्या है, एक बहुत ही लंबा सा चिकना सा एक projection होता है जो axon hillock से निकलता है। अब myelination के मुताबिक ये axon तीन तरीके का होता है: type A, type B, type C. Type A, type B myelinated होता है, मतलब ये जो इसका जो एक्सॉन है वो माइलिन शीथ से घिरा पड़ा होता है। जो टाइप सी होता है, इसमें माइलिन शीथ नहीं होता है, ठीक है। अब ये टाइप ए, टाइप बी, टाइप सी मोटर न्यूरॉन भी हो सकता है या फिर सेंसरी न्यूरॉन भी हो सकता है, ठीक है। एक्सॉन में जो सेल मेम्ब्रेन रहते हैं, इसका अलग सा नाम होता है एक्सोलेमा। तो एक्सॉन के अंदर जो पानी जैसा होता है, इसको हम कहते हैं एक्सोप्लाज्म, बस। और एक्सॉन का जो आखिरी हिस्सा है, जिसको हम कहते हैं टेलोडेंड्रॉन, टेलोडेंड्रॉन क्या करता है, दूसरे न्यूरॉन का जो डेंड्राइट है उसके साथ कनेक्ट करता है। इसके अंदर न्यूरोट्रांसमीटर भरा पड़ा रहता है। अब ये जो माइलिन शीथ से घिरा पड़ा होता है, एक एक माइलिन शीथ के बीच में जो खाली जगह है,
इस खाली जगह में हमको नोड्स ऑफ रेनवियर देखने को मिलता है। द माइलिन इज ए मेम्ब्रेनस कवरिंग प्रोड्यूस्ड बाय ओलिगोडेंड्रोसाइट और श्वान सेल। ओलिगोडेंड्रोसाइट प्रेजेंट्स इन सेंट्रल नर्वस सिस्टम, श्वान सेल्स आर प्रेजेंट्स इन पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, एज आई टॉक्ड अबाउट दिस थिंग्स इन माय अर्लियर वीडियोस। Myelin cover or the myelin sheath insulates the neuron to amplify the electrical signal. Now these nodes of Renvier and myelin sheath together helps in saltatory conduction of electrical signal of neuron.